तेरंग साफ ना हो तो मेरे लगा ले। स्टार्ट कर दियो। स्टार्ट कर दियो। सिर्फ 1 मिनट की वीडियो तो बनना रहती है, बन जाओगी घंटे में। ये पता चलो फिर मैंने डिलीट कर दिया सारी वीडियो तेरी। ऊपर रखो। नहीं, नीचे कर। हो जाएगा ऊपर नीचे, जितना हो सके उतना ऊपर रख। कर रहे हो? आगे निकाला था ना, ये 10 वीडियो करनी थी। टाइट कर फिर। टाइट कर, लटक रहे हो तो। वीडियो करा तू रख के वीडियो बनावा बहुत। डेली कंटेंट मिलेगा उन्हें, डेली कंटेंट मिलेगा उन्हें। और मेरी मैं चल ठीक है, किस नाम पे सोच रहे हो तो पेज बनाने की? डेली ट्रैवल नहीं, गुरुग्राम का नाम था कुछ, क्योंकि जब तेरा फैन फॉलोअर गुड़गांव का हो जाओगे ना, तो फिर गुड़गांव वाला ही तेरे से स्पॉन्सरशिप देने लग जाओगा। फिर वही वो कर ले, वो कर ले, हमारा दिखा, हमारा दिखा। बट मुझे ये लग रहा है काम को, क्योंकि हिल बहुत है, मुझे स्टेबल लग रहा है। ठीक है, तो वहाँ पर जाते हो वो तो लटक जाओ, घूम जाओगे नीचे ना। वो नीचे चले जाओ ना, वही तो यहाँ से क्यों घूमना होता है लोगों को, तो ना घूमना है। क्योंकि तेरा फोन लंबा है तो। अरे ये जो रिएक्शन आ रहा है, इन्हीं तो डालांगा। ये तो रिएक्शन रोड ऐसा बिचारा हिला हो रहा तो हिला को तो सही है। कभी फिर इतनी गंदगी भी ना दिखाऊं। याद करना पड़ेगा मैनू। एक और होना चाहिए, फोन तो ऑन कर ले। हाँ मस्त दिख रहा था।
है तो सही। अरे यार जो रियो कैसे कनेक्ट करा वो वॉइस कैसे होगी? वो पूरे चिपक जाओ से माइक में, मतलब बाहर की हवा क्या अंदर हेलमेट के अंदर चिपक जाओ से। तो हवा की आवाज आएगी, वो तो फोन में लगेगा तेरे वाला तो। मेरे वाले एक वो हर बाइक ऐसे रहते हैं, हर बाइक में कोई ना कोई कनेक्ट रहते हैं। अपना जो बना उसका पास एक बाइक से जो बाइक का 8,000 को 8,000 बाइक और IT वालों बाइक सही काम करे तो 5 दामन की रेट दे रहा हूँ तेल सब नाम देखे सही वो वैसे पूछ ना सके। मैं तो पूछ ना सका ड्रेस है वो क्या ठीक है और वो आवे ना बालिग है। सुन बढ़िया काम चलेगा। अरे तो पहले स्टार्ट कर लेना तो हमने तो ई बाइक वर्थ इट होगी। इंस्टाग्राम पे भी डाल सकते हैं, यूट्यूब पे डाल दो, इंस्टाग्राम पे मेरे फोन में लगा दिए नेक्स्ट टाइम पे। डेली तो मोड नहीं बनाऊँ, मेरा भी बनाइए। यार एडिट खुद कर सका हम, एडिट खुद कर लियो। एक पेन ड्राइव में रख लिया करेगा ना, तो 1 महीना में पेन ड्राइव होगी, 2 महीना में हाँ होगी। वो पेन ड्राइव आते हैं फोन में और 4K देखो वो मेमोरी लगता है। तो पूरा रोना बात कर ले। के लिए हमें 2 चीज़ करनी पड़ेगी। हर मंथ एक वो मार दो, राइड मारनी।
कार में जाना